ये जो केस मैं अभी आपके सामने दे रहा हूँ, ये है 30 मार्च 2017। उस दिन ये मरियम मेरे पास इलाज के लिए आई थी। तो ये एक 65 वर्षीय महिला है जो हरिद्वार से दिल्ली अपने भाई के घर रहने आई हुई है। इतनी ही जानकारी हमको मिली। तो यहाँ ये अपने बहू बेटे से नाराज़ होकर आई है। यानी जो बहू बेटे हैं वो हरिद्वार रहते हैं और यहाँ ये अपने रिश्तेदार के घर आई है और अब ये अपने घर वापस नहीं जाना चाहती है। तो कई दिनों से किसी दूसरे होम्योपैथिक डॉक्टर से इलाज करवा रही थी, वहाँ से आराम ना आने पर मेरे पास आई है। तो पहले एक दिन जो इसने दवाई मेरे से ली है, उस दवाई से आराम इसको नहीं आया, तो फिर ये मेरे पास दूसरे दिन दवाई लेने आई है। तो इसलिए मैंने अब इसको समझा, पहले तो रूटीन सिंपल वे में दवाई दी थी मैंने, तो मुझको लगा कि फिर ये मामला कुछ ठीक नहीं है। इसलिए मैंने इनको कहा कि आप मुझको असली जो मन में समस्या चल रही है वो बताइए, तब ये बीमारी ठीक हो पाएगी, वरना मैं आपके लिए कुछ कर नहीं पाऊँगा। तो फिर इसको मेरी बात समझ आई, क्योंकि एक समझदार महिला है। तो पहले दिन इसको मैंने ब्रायोनिया की एक खुराक दी थी। ये एक भौतिक लक्षणों के आधार पर एक रूटीन दवाई थी कि भाई चलो मरीज आया दे दो, ताकि रूटीन प्रिस्क्रिप्शन था, इसको खास मैंने एनालाइज नहीं किया था। तो औषधि का चुनाव का आधार इसकी कब्ज, सूखी खांसी और ज़्यादा प्यास था। ये ब्रायोनिया के सिम्टम भी होते हैं, इसलिए मैंने इसको ब्रायोनिया दी थी और लगा था कि ये ठीक हो जाएगी। परंतु ब्रायोनिया से इसको जरा सा भी लाभ नहीं हुआ। तो ये फिजिकल पे प्रिस्क्राइब करने का ड्रॉबैक है, खामियां हैं। तो आज ये अपने भतीजे के साथ दवाई लेने आई है, यानी ये अब अपने भतीजे के घर में रह रही है, तो वो इसको दवाई दिलाने लेकर आया है। ये एक बहुत ही चुस्त, समझदार, बुजुर्ग महिला लग रही है मुझको, जो अपनी प्रत्येक बात बहुत स्पष्ट और समझदारी से बता रही है। इंटेलिजेंट है ये काफ़ी, गांव की महिला होने के बावजूद भी, अनपढ़ होने के बाद भी समझ इसमें बहुत अच्छी है। ये कहती है, बताती है अपनी कंप्लेंट, मेरा मुंह आ रहा है बेटा, मुंह में छाले हैं और मेरा को लैट्रिन भी ठीक ढंग से नहीं आती है। ये कई महीने हो गए मुझको, तो अब ये नहीं आती, तो फिर मैं क्या दिक्कत है, मैं इससे पूछता हूँ भाई, तो फिर इन सब बातों से आपको क्या दिक्कत हो रही है? वैसे तो कोई दिक्कत नहीं हो रही है जी, बस एक तो मुंह में छाले हैं और दूसरा मुझे शौच भी कम आता है, पर मैं खाना भी कम ही तो खाती हूँ। मतलब वो अपना रीज़न भी दे रही है कि टॉयलेट कम आ रहा है, तो उसकी वजह यह है कि मैं कम खाती हूँ, केवल 2 रोटियाँ ही खाती हूँ। अब 65 साल की उम्र में पूरे दिन में 2 रोटियाँ खाना बहुत कम खुराक है, तो उससे वैसे भी सोच नहीं आएगा, और इसका मतलब कुछ और बड़ी दिक्कत है। इतनी कम खुराक में आदमी जिंदा कैसे रहेगा? डॉक्टर, तो आपने पहले से अपनी खुराक कुछ कम कर दी है क्या? हाँ, खाना तो बहुत ही कम कर रखा है जी मैंने, अब उम्र हो गई है। यानी ये नहीं होता कि 65 साल की उम्र होगी तो लोग खाना कम कर देते हैं, ऐसा तो है नहीं। तो इसका मतलब कुछ पीछे बैकग्राउंड में कुछ और चल रहा है इसके दिमाग में, वो जानना जरूरी है। तो ये कहती है सर भूख ही नहीं लगती है मुझको। अब भूख ही नहीं लगती, भूख का खत्म हो जाना भी किसी बड़ी समस्या को इंडिकेट करता है, या तो शरीर में या आपके मन में। तो इसलिए मैं इसको और आगे प्रोब करने की कोशिश करता हूँ। तो 2 महीने में तो बूढ़ी थोड़ी हो गई होगी आप, अब ये उम्र कह रही है, तो 2 महीने में तो ये नहीं कि 2 महीने में बूढ़ी है, बूढ़ी तो धीरे धीरे हो ही रही है। तो 2 महीने से खुराक घटी है, तो बूढ़ी होना और खुराक घटने में कोई संबंध यहाँ पर नजर आ नहीं रहा। हाँ, बात तो ठीक है, मतलब वो बात तो नहीं है, मतलब कि वो 2 महीने से बूढ़ी नहीं है, ये उसको भी समझ आ रहा है। बस यूं ही कुछ थोड़ी सी समस्या सी हो गई थी। तो अब आपने बता समझ आया कि क्यों ऐसा हुआ, मैं क्यों इतना कन्फर्मेशन कर रहा हूँ। अब ये कन्फर्म कर रही है कि हाँ समस्या हुई है। हाँ, मैं वही तो जानने की कोशिश कर रहा हूँ बहन जी आपसे, ये क्या समस्या हो गई थी, जरा खुलकर बताओ तो इलाज हो पाएगा, नहीं तो मैं आपकी कोई मदद कर नहीं पाऊंगा। वो समस्या थोड़ी घर की हो गई थी।
इतना कह के वो चुप हो जाती है जैसे तो वो अपनी घर की समस्या को बताने में झिझक रही है। हाँ, जो अब मैं उसको थोड़ा जोर देता हूँ, हाँ जो भी समस्या हो गई थी वो खुलकर बताओगी तभी इलाज हो पाएगा, नहीं तो इलाज नहीं हो पाएगा आपका। अच्छा, इलाज नहीं हो पाएगा। तो इस बात को सुनकर रोगी फिर बताना शुरू करती है, जैसे उसको समझ आ गई है कि ये बताना जरूरी है, यानी उसने स्थिति को भांप लिया है कि बताना ही ठीक रहेगा। तो जैसे तो उसको अपना इलाज तो अवश्य करवाना ही है। तो ऐसा है ना, मैं हरिद्वार में रहती हूँ, वहाँ एक आश्रम से होम्योपैथी की दवाई ले लेती हूँ। वो डॉक्टर बहुत अच्छी दवाई देता है। तो मुझे लगा कि ये शायद आश्रम में रहती है। तो आप किसी आश्रम में रहती हो क्या? नहीं नहीं नहीं, मैं अपने घर में रहती हूँ। मेरा एक बेटा है, वो प्रॉपर्टी डीलर का काम करता है। मैं अपने भतीजे के पास यहाँ दिल्ली आई हुई हूँ। हरिद्वार में मेरे बहू बेटे रहते हैं, 2 पोते पोतियाँ भी हैं। उसने काफ़ी अच्छी कोठी बना रखी है, मतलब बेटे ने। उसका बहुत अच्छा काम है, यानी बहुत अच्छी कमाई करता है वो। तो उसको पहले कुछ समय पहले काफ़ी घाटा लग गया था, यानी उसका बिजनेस डाउन चला गया था। तो उसने पोती की शादी, मतलब बेटे ने अपनी बेटी की शादी की। तो मैंने उसको कहा कि बेटा देखभाल के खर्चा कर, तेरे सर पे तेरा बाप भी नहीं है। अब आप समझें, 65 साल की माँ है, जो इंसान अपनी बेटी की शादी कर रहा है, उसका बहुत अच्छा कारोबार है, तो उसका बाप होना या ना होना वो इसकी क्या मदद कर पाएगा? आर्थिक रूप से तो वो बाप ही इस पे डिपेंड हो जाता है इस उम्र में, 70 साल की उम्र में। और तेरा कोई भाई भी नहीं है। चाचा ताऊ के तो 2 भाई हैं, पर इसका कोई भाई नहीं है। तो यानी चाचा ताऊ के भाई तो इसकी मदद करेंगे नहीं। तो ये कह रही है कि बेटा तेरे सर पे तेरा सहारा लगाने वाला कोई नहीं है, घाटा तेरे को बिजनेस में पहले ही हो चुका है, तो तू बेटी की शादी में उतना ज़्यादा खर्चा मत कर, सोच समझ के कर। तो यहाँ महिला का कहने का अर्थ है कि अगर कोई परेशानी होगी तो तुझको सहारा देने वाला कोई नहीं है। तो ये एक बुजुर्ग माँ द्वारा अपने बेटे को दी गई एक उचित सलाह है, तो इसमें कोई खराबी है नहीं। अब वो आगे बताती है जो उसने लड़के ने, इसके बेटे ने क्या किया। ये कहती है कि अब एक तो मुझको जी शराब से बहुत चिढ़ है, और उसने शादी में उस सबको शराब पिलाई। दूसरा, उसने नाचने वाली लड़की बुलवाई। तो बेटी की शादी में उसने कोई लड़की बुलाई होगी नाचने के लिए। तो मैंने कहा था कि ये पोती के विवाह में तो मत कर, यानी बेटी के विवाह में कोई नाचने वाली लड़कियां नहीं बुलाते हैं, बेटे के विवाह में बुलाते हैं नॉर्मली। तो ये करना है तो पोते के विवाह में कर लेना, यानी अपने बेटे के विवाह में कर लेना। पर उसने मेरी बात नहीं मानी। ये बहुत उदास मन से बता रही है, एकदम से बिल्कुल ऐसे हो गई है जैसे मरने को हो गई है बुढ़िया। यानी इतनी गहरी चोट लगी इसके मन पे जब बेटे ने इसकी बातें नहीं मानी। तो ये बताते हुए एकदम से ढिढक गई है, जैसे तो उसके लिए ये बात ही बहुत दुख भरी बात है कि बेटे के इस प्रकार के व्यवहार से उसको काफ़ी ठेस लगी है। फिर आगे बताती है कि उसने जी शादी में बहुत पैसा लगाया, 1 करोड़ से भी ज़्यादा पैसा उसने शादी में खर्च कर दिया। उसने मेरी एक बात सुनी नहीं, कोई भी बात मानी नहीं। कितना मैंने कहा पर नहीं सुनी, अपनी मन मर्जी करता रहा वो। इस पर उसको उसकी जो पत्नी है वो कहने लगी, यानी इस बुढ़िया की बहू, अरे इन्होंने इतना पैसा बर्बाद कर दिया है। यानी वो पत्नी भी मेरे बेटे को दोष देने लगी। हालांकि माँ को तो खुश होना चाहिए कि उसकी बेटी की शादी धूमधाम से हुई है, पर ऐसा नहीं था। तो फिर ये आगे बताती है कि बहू में क्या खराबी है। तो मेरी बहू एक पब्लिक स्कूल में टीचर है, वह अपने को बहुत ही समझदार समझती है। ये एक सास का नॉर्मल रिएक्शन होता है बहू के प्रति, तो उसी का ये बिल्कुल उदाहरण है। और हमको वो बेवकूफ़ समझती है। सो मेरे बेटे ने मेरी ये आँख बनवाई थी, यानी उसका कैटरेक्ट वगैरह का ऑपरेशन करवाया था बेटे ने। तो उस वक्त भी बहू कहने लगी थी कि मम्मी इस उम्र में तुम्हारी आँख नहीं बन सकती है।
वो रोका लगा रही थी, मतलब कि वो आँख का ऑपरेशन होने नहीं देना चाहती थी क्योंकि उसे पैसे खर्च होंगे। तो मैंने कहा भाई इस उम्र में क्यों नहीं बन सकती है, मैं कोई 90-100 साल की थोड़ी हो गई हूँ। यानी उसको पूरा मालूम था कि भाई इस उम्र में बनती है, और 65 की अब है ये, और उसने कई साल पहले आँख बनवाई है, तो नॉर्मल तो इसी उम्र में बनती है आँख। तो बहू का एक तरीका था कि वो सास के ऊपर पैसा ना खर्चे। पर मुझे भगवान पर पूरा विश्वास है, मेरे बेटे ने इलाज पर पैसा लगाया। मुझे ब्लड प्रेशर है, शुगर की बीमारी भी है। पहले मेरी एक आँख की नस फट गई थी, इसलिए ये आँख इससे पहले बनी थी। उस समय भी बेटे ने मेरे इलाज पर काफ़ी पैसा खर्च किया था। यानी इसका दोनों आँखों का ऑपरेशन बेटे ने करवाया, उस पर काफ़ी पैसा खर्च हुआ। तो इस पर मैंने उससे कहा कि तू मुझे ऐसे उल्टे सीधे सुझाव मत दिया कर, अब मेरी दोनों आँखें ठीक हो गई हैं। यानी अब ये बहू को कहा भी तू कहती नहीं बनेगी, और ये तो ऑपरेशन करा के ठीक हो गई है, और मुझे मालूम था ठीक हो जाएंगी। पर बहू बार बार बोलती रहती है कि मेरी सरकारी नौकरी लग रही थी, तुम लोगों ने नहीं लगने दी, मेरा कभी भी तुम लोगों ने साथ नहीं दिया। यानी ये बहू से बहुत ज़्यादा चिड़ी हुई महसूस हो रही थी बुढ़िया। तो तुमने ये कोठी मेरे नाम नहीं होने दी, बहुत ही ज़्यादा चालू है मेरी बहू। यानी वो जो बहू है इसकी, वो चाहती है कि जो ये कोठी है जो पति के नाम है वो पति के नाम नहीं होनी चाहिए, इसके नाम होनी चाहिए। पर इस बुजुर्ग महिला ने ये इसका विरोध किया और कहा कि भाई नहीं, बहू के नाम नहीं करनी है, तेरे बेटे के नाम ही रहने दो, यानी पति के नाम इसके। तो वो भी बात बात ताने देती रहती है। तो मुझे इन सब बातों से बहुत ज़्यादा दुख हुआ कि ये बहू कैसे बातें कर रही है मुझसे। मुझे बहुत ज़्यादा बेइज्जती लगी, इसलिए मैं वहाँ से दिल्ली अपनी भतीजी के पास आ गई हूँ, वहीं बेटी के पास चली जाती हूँ कभी। तो जब मेरे भाई को पता चला तो वो मुझको अपने पास गांव ले आया। तो इन घटनाओं से पता चलता है कि इसका पूरा परिवार इस महिला की इज्जत करता है। यानी ये बहुत सभ्य महिला है, तभी लोग इज्जत करेंगे। अगर ये बहुत ही बदतमीज किस्म की महिला होती, लड़ने झगड़ने वाली, तो फिर और रिश्तेदार इसको इतनी इज्जत नहीं करते, इतना प्यार नहीं करते कि सब इसको अपने अपने घर ले जाने के लिए उतावले रहे। तो अतः ये एक अपने सम्मान के प्रति अति संवेदनशील महिला है। अच्छा, तो ये आगे बता रही है, वहां पर मैं 15-20 दिनों तक रही, यानी गांव में भाई के पास। जब मेरे भतीजे को पता चला तो वो मुझे अपने साथ दिल्ली ले आया। तो इसका अर्थ है कि बहू बेटों से नाराजगी की बात पूरी रिश्तेदारी में फैल गई है, और प्रत्येक व्यक्ति इसकी सम्मान पूर्वक देखभाल करने के लिए आतुर है, यानी चाहता है कि मैं इनकी देखभाल करूं। तो सबसे इसने बना के रखी हुई है। तो यहाँ आकर मुझको खांसी हो गई। अब क्या मुझे इस वजह से खांसी हो गई है, ये अब मुझसे पूछ रही है, क्योंकि ये इसको लग रहा है कि भाई इतनी मैं जो कहानी पूछी है इसके परिवार की, तो इसको ये समझ नहीं आ रही है कि इस घटना की वजह से खांसी हुई है। ये तो कोई भी कॉमन इंसान है, यानी मेडिकल प्रोफेशन वाले भी इस बात को मानेंगे नहीं कि भाई ये जो घटनाएं हुई, अपमान हुआ, इससे खांसी हो गई। होम्योपैथ तो समझता है कि ये सब बातें हो जाती हैं, और यही असली वजह होती है बीमारियों की। क्यों बीमारियां हमारे शरीर में जन्म लेती हैं, हम स्वस्थ कैसे रहते हैं। अब इन चीज़ों पे वीडियो मैं नहीं बना सकता अभी, ये इस केस के बीच में नहीं हो पाता है। इसके लिए बहुत ज़्यादा अध्यात्म समझने की ज़रूरत है, क्योंकि मेडिकल साइंस तो बहुत ही छोटी सी चीज़ है जो हमारे सेहत को समझती है। मेडिकल साइंस को हमारी सेहत के बारे में बिल्कुल कहना चाहिए ना के बराबर मालूम है। तो ये सारा हमारा स्वस्थ जो है, इसका विज्ञान जो है, ये केवल अध्यात्म से समझ आ सकता है, और कोई तरीका नहीं है। और अध्यात्म से ही एब्सोल्यूट हेल्थ भी मिल सकती है, मिलती है। क्योंकि आपने देखा होगा हमारे साधु संत बहुत लंबी आयु जीते थे, और बहुत अच्छी सेहत के साथ जीते थे, बहुत अच्छी शक्तियाँ उनमें होती थी। तो वो शक्तियाँ आप सब प्राप्त कर सकते हो, हर इंसान कर सकता है। जरूरत है कि उसकी कुंडलनी शक्ति जागृत हो जाए, जो सहयोग के द्वारा होती है, और उस कुंडलनी शक्ति को बना के जागृत अवस्था में बनाए रखे, तो अच्छी सेहत पा सकता है और बहुत लंबी आयु पा सकता है। दुनिया का जो संपूर्ण ज्ञान है
किसी भी चीज़ से संबंधित हो, वो सूक्ष्म लेवल तक उस ज्ञान को स्वतः ही बिना पढ़ाई लिखाई करे उसके अंदर से आता है। इस जैसे हनुमान साहब को ये पैथी आई और बहुत सारी दुनिया में रिसर्च हुई है, वो सब उसी शक्ति के द्वारा हुई है। तो आगे पूछ रहे भी क्या ये इस वजह से मेरे को खांसी है? तो जब रात को खांसी उठती है तो उठती ही जाती है, इससे तो मेरा दम सा घुटता है। अब मैं यही सोचती हूँ कि मुझको ये खांसी क्यों हुई है। यानी एक समझदार इंसान ये काम करता है, बेवकूफ़ लोगों को तो मतलब ही नहीं, अरे खांसी होगी दवाई ले लो बस। अब मेरी खांसी ठीक होगी या नहीं होगी यही मैं सोचती रहती हूँ। खांसी में आराम आ ही नहीं रहा है। तो मैं इससे पूछता हूँ कि इस खांसी से आपको क्या खतरा नजर आ रहा है? खतरा नहीं नजर आ रहा, पर बुढ़ापे का शरीर है, इसलिए मैं सोचती हूँ कि क्या बात है, ये खांसी क्यों नहीं जा रही है? कहीं कुछ और बड़ी बीमारी तो नहीं हो गई है कि पता ही नहीं लग रहा है कि बीमारी। अब ये रोगी की बातों से मुझको ऐसा लग रहा है कि वो किसी खतरनाक बीमारी की आशंका से डरी हुई है, परंतु वह बार बार यही कहे जा रही है कि उसको कोई खतरा लग नहीं रहा है। ये सब बातें हंसकर बता रही है, तो उसकी हंसी ऐसे ही है जैसे वो डरी हुई है, पर उस डर को वो स्वीकार नहीं कर रही है। ये हमारी अपनी ऑब्जर्वेशन थी उसमें। यानी हमें लग नहीं रहा कि वो डरी हुई नहीं है, पर वो कह रही है कि मैं डरी हुई नहीं हूं। तो मतलब आपको खांसी के कारण जान का खतरा नजर आ रहा है? नहीं नहीं नहीं, जान का खतरा नहीं लग रहा है। अब जो इस तरह मुस्कुरा के और कॉन्फिडेंटली बात की है तो इससे पता लगता है कि वो डर नहीं रही है। ये कंफर्म हो गया है, अब जो कह रही थी वो कंफर्म हो गया है। अरे मरना तो मैं चाहती हूँ, अब मेरी उम्र भी पूरी हो गई है। तो ये बात इतनी लापरवाही भरे अंदाज से बोल रही है जैसे तो वास्तव में उसको अपनी मृत्यु से कोई डर नहीं लग रहा है। अच्छा अच्छा, पर यह बात यह है कि मेरे पति को मरे अब 10-12 साल हो गए हैं। वो बहुत अच्छे आदमी थे, यानी इसका कोई लिंक नहीं है, पर मरीज बता रहा है। तो उन्होंने कभी भी मुझको कुछ दुख नहीं दिया था। अब मैं पूछता हूँ, आपको जो बड़ी बीमारी का डर लगा हुआ है वो किस बीमारी का डर लगा हुआ है? मेरे हिसाब से जो कुछ ऊपर वो बोल रही है कुछ इररिलेवेंट है, इसलिए मैं पूछता हूँ। अरे वो सांस वास की बीमारी हो जाती है ना, उसका डर है, मतलब अस्थमा का डर है इसको। तो मेरी बहन को थी सांस की बीमारी, उसको भी खांसी से ही शुरू हुई थी। मुझे वो ही लगा हुआ है, मुझे भी तो कभी सांस की बीमारी नहीं हो गई है। हाँ मैं समझ रहा हूँ तुम्हारी बात, पर ये जानना चाह रहा हूँ कि अगर तुम्हें सांस की बीमारी हो भी गई तो तुम्हें उस सांस की बीमारी से इतना डर क्यों लग रहा है? उससे मर जाओगी, उससे परेशानी होगी, या उससे कोई और बात तुम्हारे दिमाग में आ रही है कि सांस की बीमारी आखिर तुम्हारे साथ क्या करेगी? क्योंकि हमको रोगी की मन की स्थिति को जानना जरूरी होता है, ना कि सिर्फ अंदाजा लगा लेना होता है कि ये ऐसा सोच रही होगी। तो उससे दवाई के गलत चुनाव का बहुत बड़ा खतरा बना रहता है। रोगी बताते फिर, अरे ऐसा कोई डर नहीं है मुझको, बस अच्छा नहीं लगता है मुझे। अब ये वाक्य बहुत ही उत्तेजना में कहती है और भावुक होकर आवाज में रोने का पुट महसूस होता है। ऐसे लगता है कि ये रोने वाली है, जैसे तो खांसी के कारण इसको कोई बड़ा गम लग गया है। फिर वो तुरंत संभल जाती है। मतलब अब जब रात को खांसी आने से नींद नहीं आएगी, पेट दुखने लगेगा, बस यही परेशानी है मुझे, और तो कोई परेशानी है नहीं मुझे। तो यानी जो खांसी आ रही है इसको परेशानियां हो रही है। तो मतलब इसका मतलब है सांस के कारण होने वाली तकलीफों का डर है तुम्हें। हाँ हाँ हाँ, बहुत खुश होकर बोलती है जैसे तो मैं उसकी बात को समझ गया हूँ। यही बात है कि खांसी जाएगी या खांसी नहीं जाएगी। तो इन बातों को बताते फिर आपको रोना क्यों आ रहा है? बस यही बहू की बातें सोच सोच कर मैंने ऐसा हो जाता है। बातें रोगी की खांसी की कर रही है, परंतु उसके दिल दिमाग पर बहू की कड़वी बातें छाई हुई हैं। जो अपमान का घूंट उसने पिया है वो बहुत गहरा है। ये खांसी उसी गहरे अपमान का नतीजा है। बात हरिद्वार में तो हर तरफ बहुत शांति है जी। बस मेरा एक अलग कमरा है, बहुत ही आराम था वहाँ पर अपने घर में। मेरा तो आराम सारा छिन गया, वहाँ कोई परेशानी थी नहीं।
मतलब उस ना बहू ऐसी उल्टी पुल्टी बातें बोलती, ना मेरी बेइज्जती होती, ना मैं दिल्ली आती जगह जगह भटक रही हूँ, वहाँ तो बड़े आराम से मौज मस्ती में मैं रहती थी। तो इसका मतलब है तुमको परेशानियों के भुगतने का डर लग रहा है। हाँ हाँ, बस यही है जी, कि मुझे किसी से कुछ करवाना ना पड़े, यानी किसी की मदद ना लेनी पड़े। मैं भगवान से यही प्रार्थना करती हूँ कि भगवान मेरा आदमी तो अब रहा नहीं, अब मेरे हाथ पैर चलते चलते ही मुझको उठा ले, मुझे किसी से कुछ करवाना ना पड़े। मतलब दूसरे से मदद लेना, ये स्वयं का अपमान महसूस कर रही है और इस अपमानजनक स्थिति में जाने से घबरा रही है। यानी एक सेल्फ रेस्पेक्ट इसको चाहिए। मेरे दिमाग में बस यही परेशानी बनी रहती है। ये आगे बताती है, मेरे 6 भतीजे हैं, 2 मेरे छोटे भाई हैं, पर डॉक्टर साहब मैं आपको बताऊं, मैंने बहुत काम किया है। अभी अपनी तारीफें करना शुरू हो गई है। मेरी बहन मर गई थी तो मैंने उसके 4 बच्चों की शादी की, मैंने की, मेरे घर वालों ने की। 3 मेरे बच्चे थे, उनकी शादी भी मैंने बहुत ठाट बाट से करी। बस यूं ही ऐसे ही नहीं कि बस काम चलाओ शादी कर दी, सबकी शादी बहुत ठाट बाट से करी मैंने। जैसे मेरे बेटे ने करी ऐसे ही मैंने अपने बच्चों की करी थी। तो मैं बात को छोटा करने के लिए इसको बीच में टोक देता हूँ। मतलब तुम्हें वहाँ बहू के द्वारा की गई बेइज्जती का बहुत ज़्यादा मलाल लग रहा है। हाँ, बेइज्जती तो बहुत ही ज़्यादा लग रही है मुझको। मेरी आज तक कभी भी किसी ने इतनी बेइज्जती करी नहीं थी जी। इससे मुझे दुख होता है, मन उदास हो गया। अब मैं उसको सोचती रहती हूँ, मन ही मन रोती भी रहती हूँ कई बार। अब उसने फिर रोना शुरू कर दिया है। अब ये लेकिन ऐसा नहीं है कि फपक फकक के रो रही है, लेकिन उसके चेहरे से, उसकी बात से, मतलब उसकी आवाज़ से पता लग रहा है कि ये मन ही मन अब ये रो रही है बिना आवाज़ के। तो इस प्रकार का रोना बहुत ही गहन दुख होता है, तभी आता है मन को। फूट फूट कर रोना जो होता है वो तो आप कम दुख में भी कर सकते हो। तो उन बातों को सोच कर मैं रोती रहती हूँ। मेरा बेटा मुझे फ़ोन करता है पर मैं उसी से बात नहीं करती हूँ। मैंने उससे कह दिया कि अब मैं किसी भी हालत में तेरे पास वापस नहीं आ सकती। तू मेरे लिए मर गया, मैं तेरे लिए मर गई। मुझे ये अपमान का दुख सता रहा है जी, बहुत अपमान हुआ मेरा वहाँ पे। तो रोगी हाथ जोड़कर मुझसे विनम्र प्रार्थना करती है, भैया मैंने अपनी समस्या तुम्हें बता दी है। ऐसे दया की जैसे भीख मांगता है आदमी, मुझे बस तुम ठीक कर दो। तो अब रोगी बिल्कुल फूट फूट कर रोने लग गई है। मेरा बेटा तो बहुत अच्छा है डॉक्टर साहब, दिल का भी बहुत अच्छा है, पैसा भी उसने बहुत कमाया है, पर उसने कभी मेरी बात नहीं मानी। यानी बात नहीं मानी, यानी ये उसको अपमान लगता है अपना। ये कभी बहुत ज़्यादा महसूस होती है मुझे। मेरे आदमी के मरने के बाद भी मेरी कोई बात नहीं मानी। मेरा आदमी तो बहुत भला था, बहुत सीधा था, दुनिया उसको बहुत ही अच्छा आदमी कहती थी। यहाँ अपने पति के उसके द्वारा दिए गए सम्मान को वो याद कर रही थी। और मेरे लड़के की भी हरिद्वार में बहुत इज्जत है जी। हरिद्वार में ऐसा, तो हरिद्वार में कोई भी ऐसा आदमी नहीं है जो उसको ना जानता हो, पर उसने मेरी बात कभी नहीं मानी। ये बार बार एक ही बात करिए, मेरी बात नहीं मानी। तो ये जो अपमान का घूंट है, ये इसको बहुत ज़्यादा सता रहा है। तो अब एक बात स्पष्ट हो गई है कि इसके बेटे ने इसको कभी बुरा भला नहीं कहा है, इसकी बेइज्जती नहीं करी है बेटे ने। बहू ने तो की है पर बेटे ने नहीं करी है, परंतु वो इसकी सलाह पर कभी चला भी नहीं है। तो उसके द्वारा इसकी दी हुई सलाह को ना मानना ही इस महिला को अपमान लग रहा है। इसको लग रहा था कि मेरी सलाह माने बच्चा। तो रोगी के साथ जो भी वार्तालाप हुआ, जो उसके हाव भाव थे, उनके आधार पर मैंने कुछ रूब्रिक बनाए हैं, वो पढ़ता हूँ मैं। एलिमेंट्स फ्रॉम ग्रीफ, डेलीरियम एंग्री, delusion insulted he is, sadness insult as if from malicious, weeping mortification after। तो इन रूब्रिकों के आधार पर मैंने रोगी को कॉकुलस 200 खिलाया। तो अभी मैं रूब्रिकों की पहले व्याख्या करते हैं, फॉलो अप बाद में देखेंगे।
एलिमेंट्स फ्रॉम ग्रीफ, यानी गम के कारण पैदा होने वाली समस्याएं हैं। ये बीमारियां नहीं है। बीमारी ऐसे नहीं है कि उसको डायबिटीज़ हो गई, उसको ब्लड प्रेशर हो गया, ये एस्टेब्लिश्ड डिजीज़ नहीं है, बल्कि कुछ परेशानियां हैं, उनको एलिमेंट हम बोलते हैं। तो गम एक गहन दुख और उदासी की अनुभूति है जो कि लंबे समय तक चलती है। ये एक भावनात्मक नकारात्मक अनुभूति है, यानी गम को कभी भी अच्छी अनुभूति नहीं माना जाता। इसका इफेक्ट हमेशा बुरा होता है दिल दिमाग पर, और इसका प्रभाव रोगी के दिल से शुरू होकर शरीर के अन्य अंगों पर पड़ता है। तो गम प्रायः किसी अति प्रिय, अति महत्वपूर्ण स्थिति, व्यक्ति, वस्तु आदि के बिछुड़ जाने के कारण होता है। तो इस महिला को जीवन भर अपने पति से और अन्य रिश्तेदारों से जो सम्मान मिलता रहा था, जैसे सम्मान इसके जीवन का एक अंग बन गया था। इसका सम्मान इसको अति प्रिय है, बहुत ऊंचे दर्जे का चाहती है सम्मान। जैसे तो सम्मान पाने की इसको आदत सी पड़ गई है, जिसके बिना वो रह ही नहीं पाती है। इसी कारण से यह अपने बेटे और बहू से भी ये आशा रखती थी कि वो भी उसकी बात को जैसा वो कह रही है बिल्कुल शब्द बाई शब्द वैसा ही मान के उसका पालन करेंगे, पर यही इसके सम्मान होगा। परंतु बहू ने उसकी कितनी ही बार दोषारोपण किया कि उसने मकान बहू के नाम नहीं होने दिया, उसको सरकारी नौकरी नहीं लगने दी, वगैरह वगैरह। तो उसकी आंख बनवाने में भी काफ़ी अड़चने डाली बहू ने। तो बहू की इन हरकतों को भी इसने अपने अपमान के तौर पर देखा कि ये तो मेरी बेइज्जती करती है। तो इसने अपने बेटे को सलाह दी थी कि वे बेटी की शादी में नाचने वाली लड़की ना बुलाए। यह इस महिला को अश्लीलता प्रतीत होती है, यानी बदतमीजी लग रही है बेटे की। और ना ही शराब की दावत दे और ना ही शादी पर अनाप शनाप पैसा खर्च करे। परंतु बेटे ने भी इसकी एक बात नहीं मानी, और जो कुछ उसके मन में था उसने वो ही किया शादी में जो उसने सोच रखा था। तो बेटे की इन हरकतों को भी इसने अपने अपमान के तौर पर लिया। बार बार अपमानित होकर अब ये इतनी ज़्यादा आहत हो गई है, मतलब इतनी हर्ट हो गई है कि इस प्रकार आहत होकर ये अपने बेटे से इतना नाराज हो गई कि वो अपने रिश्तेदारों के पास चली गई। बेटे के बार बार फ़ोन करने के बाद भी वो वापस अपने घर बहू बेटे के पास हरिद्वार नहीं जा रही है, ना ही बेटे से फ़ोन पर बात तक कर रही है। इतना ज़्यादा गुस्सा और नाराज़गी इसके मन में समाई हुई है। तो इस गम का असर ये हुआ कि इसको खांसी का दौरा पड़ने लग गया। दूसरा रूब्रिक है डेलीरियम एंग्री। तो डेलीरियम एक ऐसी मानसिक अवस्था है जिसमें व्यक्ति अपने सामान्य स्वभाव के अनुरूप कार्य या बर्ताव न करके कुछ बहकी सी असामान्य ढंग से बर्ताव करता है, परंतु उसकी इन हरकतों को पागलपन की श्रेणी में नहीं डाला जा सकता। ये नहीं है कि पागल हो गया जो मर्जी बके जा रहा है, उसको सब होश होता है, पर वो कुछ एबनॉर्मल से ढंग से बात करता है। बात करने का उसका लहजा बदल जाता है। तो ये एक बुजुर्ग विधवा महिला है और पूरी तरह अपने बहू बेटों पर आश्रित है, परंतु यह बात इसको समझ नहीं आ रही है। नॉर्मली तो जो विडोज होती हैं वो बहू बेटे पे निर्भर करती हैं, बहू बेटे कुछ बोल भी देते हैं तो उसको टॉलरेट कर लेती हैं। तो अन्यथा यह अपने बहू बेटे से बनाकर रखती, उनको नाराज नहीं करती, क्योंकि बेटा अपनी इच्छा से सब कुछ कर रहा है, परंतु इसको कभी भी बुरा भला नहीं कह रहा। वो इस प्रकार से इसकी देखभाल भी बहुत अच्छे से कर रहा है। तो इस प्रकार बेटा किसी भी प्रकार से अपनी माँ का अपमान नहीं कर रहा है। मतलब इसको बुजुर्ग है, अपने बेटे के काम काज में दखल अंदाजी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वो अपनी इनकम, अपने समाज में जो सम्मान वगैरह बना हुआ है उसके अनुरूप उसको काम करना होता है। तो जो ये घरेलू महिला नहीं समझ सकती है कि उसके लिए क्या ज़रूरी है क्या नहीं ज़रूरी है, पर इसको लग रहा है कि जो मैं सलाह दे रही हूँ उसके हिसाब से बच्चे को करना चाहिए, पर उसकी अपनी जो सामाजिक हैसियत है उसमें वो सब कुछ करना उसके लिए ज़रूरी होगा, इसलिए उसने किया है। तो पर उसने बात नहीं मानने का मतलब ये नहीं है कि उसका अपमान किया है। तो
परंतु बेटे द्वारा इसकी सलाह ना मानने जाने पर इसने स्वयं को अपमानित महसूस कर इतना गुस्सा किया कि वो अपना घर छोड़कर रिश्तेदारों के घर ही चली गई। आप खुद ही अगर देखें, कभी भी किसी भी इंसान को अपने घर के मुकाबले में रिश्तेदारों के घर ज़्यादा सम्मान नहीं मिल सकता। वो कुछ दिन, 1, 2, 4 दिन, हफ्ता 10 दिन तो चलेगा, पर वो लंबे समय तक चलने वाली स्थिति नहीं है। किसी भी रिश्तेदार के घर आप बहुत लंबे समय तक इज्जत से नहीं रह सकते हो, वो बोझा लगने लगता है। इज्जत से तो आप अपने घर में ही रहना होता है, चाहे कितने भी लड़ाई झगड़े हो। तो पर ये गुस्से में ये बात बिल्कुल भूल गई, इतनी समझदार होने के बावजूद भी, कि मुझको दूसरे रिश्तेदारों के घर नहीं जाना चाहिए। इसीलिए इसके स्वभाव को डेलीरियम एंग्री कहा गया, यानी नॉर्मल बिहेवियर नहीं रहा ना ये। तो नाराजगी में भी एक विधवा, बुजुर्ग और आश्रित महिला का इस प्रकार का व्यवहार किसी भी हालत में सामान्य नहीं कहा जा सकता है। तो इसकी यह असामान्य अवस्था या व्यवहार इसके मन में भरे हुए गुस्से के कारण ही तो हो रहा है और निरंतर बनी हुई है। इसीलिए इसकी इस मानसिक अवस्था को डेलीरियम एंग्री कहा गया है। अर्थात गुस्से के कारण उसने अपने सामान्य व्यवहार से हटकर कुछ असामान्य सा और तर्कहीन बर्ताव करना शुरू कर दिया, जो कि सब कहेंगे भाई ये तो नॉर्मल नहीं है, ठीक नहीं है, ये कैसी बातें कर रही है, ये क्या बात हुई, बच्चे ने कुछ नहीं बात मानी तो घर छोड़ दो, और वो भी इतनी बुजुर्ग अवस्था में। एक और रूब्रिक हमने लिया था, डेल्यूजन इंसल्टेड ही इज। तो उसको ऐसा प्रतीत हो रहा है कि उसका अपमान हुआ है। मान और अपमान दो तुलनात्मक अनुभूतियां हैं, एब्सोल्यूट नहीं है ये। जैसे एक व्यक्ति कितना भी बुरा भला सुनने के बाद भी उन सब बातों पर ध्यान नहीं देता, उसको किसी भी बात का उसको कोई फर्क नहीं पड़ता है, अर्थात वह स्वयं को बिल्कुल अपमानित महसूस नहीं करता है। परंतु एक दूसरा व्यक्ति है, वो जरा सा भी कुछ कम रह जाने पर या बिना किसी बात के भी स्वयं को अपमानित महसूस कर सकता है, बल्कि मान को भी वो अपमान समझ सकता है। जैसे एक गरीब दामाद है, उसको उसके ससुराल वालों ने बहुत अच्छे और महंगे व्यंजन परोसकर उसका स्वागत किया। जब वो अपने ससुराल गया तो उन्होंने बहुत अच्छे से खातिरदारी करने के लिए उसको बहुत अच्छी अच्छी डिश खिलाई। तो उससे वेलकम करना चाहिए उसको, दामाद को, कि भाई देखो मेरी कितनी इज्जत हो रही है। पर विदाई के समय उसको बहुत ही कीमती पोशाक दी, परंतु इस दामाद को यह स्वयं का बहुत अधिक अपमान लगा कि वो इतनी महंगी पोशाक इसलिए दे रहे हैं कि भाई मेरे घर में है नहीं, तो अब मैं ससुराल का दिया हुआ पहनूंगा, ये मेरा गरीबी का मजाक उड़ा रहे हैं। पर ऐसी भावना ससुराल वालों की थी नहीं, वो तो दामाद को एक सम्मान देने के लिए सब कर रहे थे। तो सम्मान और अपमान दोनों आपकी अपनी मन की अनुभूतियां हैं, इसीलिए इसको डेल्यूजन कहा गया है। परंतु इस दामाद को यह स्वयं का बहुत अधिक अपमान प्रतीत हुआ। उसको लगा कि ससुराल वालों ने उसको अपना ऐश्वर्य दिखाने के लिए और उसको छोटा साबित करने के लिए ऐसा व्यवहार किया है। अर्थात मान और अपमान व्यक्ति की अपनी सोच पर निर्भर करता है, ना आपका कभी मान होता है और ना ही कभी अपमान होता है। ये सब आपके अपने दिमाग की फितूर होते हैं। तो इस महिला को भी ये समझना चाहिए था कि उसके बेटे की समाज में एक प्रतिष्ठित स्थान है। जैसे बुढ़िया ने भी कहा था कि हरिद्वार का कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं है जो उसको ना जानता हो, तो इसका मतलब उसका समाज में तो सम्मान है ही, तो उसी अनुरूप तो शादी करेगा वो। अतः यह उसी अनुरूप में खर्चा आदि कर रहा है। तो इसलिए अगर उसका बेटा उसकी दी हुई सलाह को नहीं मान रहा तो किसी भी प्रकार से उसका अपमान नहीं कर रहा है वो। तो अब वो बार बार फोन कर बेटा उसको अपने घर आने की प्रार्थना कर रहा है। मतलब अर्थात वह अपनी माँ का अपमान नहीं कर रहा है, परंतु वो दिल से सम्मान कर रहा है। परंतु इस महिला पर किसी भी बात का कोई असर नहीं पड़ रहा है। वो तो एक ही बात पर अड़ी हुई है कि उसका अपमान हुआ, अब तेरे से बात नहीं करूँगी और तेरे घर वापस नहीं आऊँगी। जबकि ये चलने वाली बात नहीं है, कभी ना कभी उसको वापस घर जाना ही होगा। ये बात इसको नहीं समझ आई, तो अपमान में ये एक अंधी हो गई, इसीलिए इसको डेलीरियम कहा गया है, इसीलिए इसको इंसल्टेड फीलिंग कहा गया है। सैडनेस इंसल्टेड एज इफ फ्रॉम, ऐसे उदासी जैसे तो उसका अपमान हुआ।
इसका विवरण भी ऊपर लिखे जो मैंने ऊपर बताया है उसके ही समान है, अर्थात अपमान की अनुभूति के कारण व्यक्ति को काफ़ी उदासी महसूस हो रही है, गम लग गया है, गुस्सा भी चढ़ा हुआ है और तरह तरह की बीमारियां भी लग गई हैं। इस तरह के शब्द तो अलग हैं पर फीलिंग सबकी एक ही है रुब्रिकों की। अर्थात यह केस बहुत अच्छे से दर्शाता है कि बीमारी की शुरुआत एक ही प्रकार की भावना हो, चाहे वो भावनाएं अच्छी हों चाहे भावनाएं बुरी हों, अगर वो बहुत ज़्यादा एक्सेस में हो जाती हैं यानी अति प्रबल हो जाने के कारण होती हैं। यानी अगर हम किसी भी चीज़ के एक्सट्रीम में जाएंगे, चाहे एक्सट्रीम अच्छाई हो या एक्सट्रीम बुराई हो या एक्सट्रीम बहुत खुशी हो या डिप्रेशन हो, तो एक्सट्रीम उदारता हो या एक्सट्रीम कंजूसी हो, एक्सट्रीम सेक्स करना हो या बिल्कुल सेक्स ना करना हो, तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं। जब भी किसी भी भावना का अति में चले जाते हैं तो फिर हम बीमार होना 100% गारंटेड हो जाता है, क्योंकि जो हमारे शरीर में मध्य मार्ग है यानी सुषुम्ना चैनल है, उसमें हम संतुलित रहते हैं, ना ज़्यादा इमोशनल होते हैं और ना ही ज़्यादा रैशनल होते हैं, तो फिर हम बहुत जीवन को सुख से जी पाते हैं, बीमारियां बहुत कम होती हैं। लेकिन अगर कुंडलिनी जागृति के बाद हम तीनों जो नाड़ियां हैं, लेफ्ट की ईडा नाड़ी जो हमारे अंदर भावनाएं पैदा करती है, राइट की पिंगला नाड़ी जो हमारे अंदर काम करने की शक्ति हमको रैशनल बनाती है, तर्क संगत बताती है, और तीसरी जो हमारी सुषुम्ना नाड़ी यानी मध्य नाड़ी है जो हमें एवोल्यूशन देती है। तो कुंडलिनी जागृति के बाद तीनों ही नाड़ियों की शक्ति एक जैसी हो जाती है, इकट्ठी हो जाती है, तब हमारा मन शांत होता है और उस समय हमारे को बीमारियां नहीं लगती है। तो ये एक आध्यात्म का असली विवरण है जो हमें बताता है कि हम बीमार क्यों होते हैं और कैसे इलाज हो सकता है। तो ये सब सहयोग में ही संभव होता है और कहीं नहीं होता है। तो इस तरह हमने समझा कि बीमारियां कैसे पैदा होती हैं। तो हमेशा एक्सट्रीम में जाने से बीमारियां लगती हैं। तो धीरे धीरे ये बीमारियां मानसिक स्तर से फिर शारीरिक स्तर पर बढ़ने लगती हैं, जैसा कि इस महिला के साथ हुआ। इसके मन में गुस्से अपमान की भावना के कारण खांसी का दौरा शुरू हो गया। अतः प्रायः किसी भी स्तर की बीमारी का इलाज केवल भौतिक लक्षणों के आधार पर नहीं किया जा सकता, उसके मानसिक लक्षण वो भावनात्मक और बौद्धिक स्तर पर, उनमें दोनों में एक संतुलन स्थापित करके ही किया जा सकता है। चाहे यह संतुलन किसी की सलाह मशवरा से हो जाए अथवा स्वयं अपनी बुद्धि का उपयोग करके व्यक्ति स्वयं कर ले, अथवा सूक्ष्म स्तर पर किसी उचित औषधि के प्रयोग से हो जाए जैसा कि हम होम्योपैथी में करते हैं, अथवा किसी अन्य विधि से स्थापित हो जाए जैसा कि मैं सहयोग के द्वारा कुंडलिनी जागृति की विधि आपको बताता रहता हूँ। तो रोगी को संपूर्ण स्वस्थ देने के लिए भावनाओं का और बौद्धिक स्तर पर संतुलित रहना बहुत ज़्यादा आवश्यक होता है, उसी में आप कुछ हद तक स्वस्थ रह सकते हो। मैलिशियस, तो ऐसा व्यक्ति जो अन्य लोगों के प्रति अथवा किसी व्यक्ति विशेष के प्रति नकारात्मक भावनाएं, नकारात्मक भावना माने प्यार के अतिरिक्त हर प्रकार की भावना नकारात्मक होती है। तो अगर नकारात्मक भावनाएं रखता है तो ऐसा व्यक्ति अन्य लोगों को कभी भी क्षमा नहीं कर पाता है। मन में हमेशा ही उन लोगों के प्रति दुर्भावनाएं भरी रहती हैं, प्रायः उन्हें नुकसान पहुंचाने की वो सोचता रहता है। अगर वह स्वयं नुकसान पहुंचाने का या बदला लेने की स्थिति में नहीं है तो भगवान से ही प्रार्थना कर उन लोगों को नुकसान पहुंचाता है, यानी कर्ज करता रहता है। तो यहाँ पर यह महिला भी अपने बहू बेटों को क्षमा नहीं कर पा रही है। क्षमा कर पाती तो वो सारे उसकी गलतियां माफ हो जाती हैं, तो फिर तो गुस्सा ही खत्म हो जाता, तो वापस घर चली जाती, पर ऐसे हुआ नहीं। एक और रुब्रिक है वीपिंग मॉर्टिफिकेशन आफ्टर, अर्थात शर्म से स्वयं से मृत्यु जैसा अनुभव करने के कारण रोना आना। अब ये महिला भी बार बार कह रही है कि मेरे बेटे ने मेरी एक भी बात नहीं मानी। यह उसको बहुत अपमान भरा लगा, इतना ज़्यादा अपमानित स्वयं को महसूस कर रही है कि जैसे तो अब उसके जीने का मतलब ही क्या है, मरे बराबर ही हो गई है वो, जैसे तो वह जीते जी मर गई है। वह स्वयं कहते हुए बीच बीच में भी फूट फूट कर रोने लगती है। तो इसका मतलब है कि वो बहुत ही ज़्यादा आहत हुई है।
तो फिर ये महिला, अब ये तो हो गया, विवरण तो आपको समझ आया, तो इससे हमने कॉकुलस की कुछ पिक्चर को लिया। तो ये कॉकुलस का एक पक्ष है, और इसके अलावा भी कॉकुलस के और हर दवाई के अलग अलग पक्ष होते हैं। तो इस केस में ये कॉकुलस का पक्ष है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि इस केस में मैंने आपको कॉकुलस की पूरी दवाई समझा दी है, ऐसा नहीं है। तो फिर ये महिला 4 अप्रैल 2017 को आती है, बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न है और बताती है कि जी पहली खुराक खाते ही डॉक्टर साहब मन इतना हल्का हो गया था, जैसे एक चमत्कार सा हो गया, कितनी जैसे इसको स्वर्ग मिल गया दवाई के बाद। ये असली सिमिलीमम का चमत्कार है और सबूत है कि सिमिलीमम थी दवाई। अरे मेरे इस भतीजे ने टेलीफोन पर मुझको बात करवा दी तो मैंने कर ली। मतलब इसने अब दवाई खा के जब घर तक गई है तो मुश्किल से 10 मिनट हुए हैं, तो उसी वक्त भतीजे ने इसके बेटे को फ़ोन लगाया और इसने खुद बेटे से बात भी कर ली, जो पिछले 2-3 महीने से ये बात क्या उसका फ़ोन तक नहीं उठा रही थी। तो ये एकदम बदल गया, मध्य मार्ग में आ गई, तो स्वस्थ आ गया। अरे वरना पहले तो मैंने ठान रखी थी जी मैं मर जाऊंगी पर कभी उसके घर नहीं जाऊंगी। अरे अब मैंने सोचा कि उधर वो दुखी है, इधर मैं दुखी हूँ। अब तो मेरा मन का पूरा मैल ही घुल गया है। पहले मैल था कौन सा, अपमान हुआ, तो नुकसान तो आप ही को होगा ना। प्यार के अलावा जितनी भी भावनाएं आप रखोगे उन सब में नुकसान आपका होता है। अब मैं कल ही अपने बेटे के पास जा रही हूँ, यानी एक ही दिन की दवाई के बाद इसका दिमाग इतना बदल गया कि वापस अपने बेटे के घर जा रही है, और खुद ही इसने फ़ोन करके उसको कह दिया कि मैं आ रही हूँ। तो अभी इसको जैसे जा रही है, तो 1 महीने की दवाई लेने आए थे तो मैंने दे दिया है, जो रूटीन दवाई हम देते हैं। अब ये तो कुछ रूब्रिक मैंने पीछे आपको समझाए जो मैंने केस लेते समय लिए थे, पर इस केस में बहुत सारे और भी रूब्रिक हैं जो आप समझ सकते हैं। तो मैं सारे रूब्रिक नहीं समझाऊंगा यहाँ पर मैं रूब्रिक आपको बता देता हूँ कि कौन कौन से और रूब्रिक इसमें लिए जा सकते हैं। तो आप स्वयं थोड़ी सी प्रैक्टिस करें कि रोगी की कौन सी भावना को आप कौन से रूब्रिक में बदल सकते हैं। जब आप ऐसा प्रयास करेंगे, बुद्धि लगाएंगे अपनी, समझने की इच्छा रखते हुए, तो फिर आपको इन रूब्रिकों की सूक्ष्म व्याख्या खुद ब खुद आने लगेगी। तो इस तरह आप आगे और दवाइयों के बारे में भी सीख पाओगे। तो थोड़ा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। एक खाली वीडियो मेरे देख के आप सब कुछ नहीं सीख सकते हो। आप खुद अपने दिमाग को तभी इवॉल्व करोगे जब आप मेरी बात को समझने की कोशिश करोगे, ना कि क्रिटिसाइज करोगे, और समझने के बाद उसको और बहुत सारी चीज़ें जो रूब्रिक्स हैं, अलग अलग दवाइयाँ हैं, उनमें उनकी व्याख्या खुद इवॉल्व करने की कोशिश करोगे। तो ये सिस्टम आपको समझ आएगा और फिर आपकी प्रैक्टिस भी सुधरेगी और होम्योपैथी की समझ भी सुधरेगी। तो मैं ये कुछ रूब्रिक आपको बता रहा हूँ। एलिमेंट्स फ्रॉम ग्रीफ, एंग्जाइटी फियर विद, एंग्जाइटी हेल्थ अबाउट ओन हेल्थ हिज और हर, delirium angry, delusion insulted he is, sadness insult as if from, sensitive rudeness to, thinking complaints aggravate thinking of his complaints, thoughts persistent, unpleasant subjects haunted by, weeping mortification after, weeping sobbing weeping with, weeping vexation from, एंग्जाइटी चिल ड्यूरिंग, कंप्लेनिंग, मेलिशियस। ये कुछ रूब्रिक और भी हैं जिनको आप इस केस में लगा सकते हो। तो इस तरह हमने देखा कि जब हमने फिजिकल पे दवाई दी, हालांकि ब्रायनिया के उसमें सारे लक्षण थे जो नॉर्मली हम फिजिकल में देते हैं, फिर भी फेल रहे। और यहाँ अगर खांसी देखी जाए तो कॉकुलस के आपको खांसी के कोई लक्षण वहाँ आपको नहीं मिलेंगे। तो फिर कॉकुलस की एक डोज लेते ही कुछ ही मिनटों में उसकी खांसी पूरी तरह ठीक हो गई, स्वभाव बदल गया, व्यवहार बदल गया।
तो इसका मतलब है होम्योपैथी को केवल और केवल सूक्ष्म स्तर पर ही समझा जा सकता है और उसका इस्तेमाल सूक्ष्म स्तर पर करने से ही असली होम्योपैथिक रिजल्ट आएगा, जो हैनीमान साहब चाहते थे और जो जनता भी चाहती है हमसे। तो हमें अपनी कॉम्पिटेंसी बढ़ानी पड़ेगी। तो जो इसीलिए वीडियो बनाए जा रहे हैं ताकि आप इनसे मदद लें और होम्योपैथी की सूक्ष्मता को आप समझें और प्रैक्टिस में लगाएं। धन्यवाद। शेयर करें इस नॉलेज को, मेरे लिए नहीं, होम्योपैथी के लिए, ताकि जब आप इसको शेयर करेंगे नई जनरेशन के साथ, तो वो बजाय अलग अलग मेथड्स में भटकने के, जो आप सब समझते हैं कि उनका रिजल्ट कितना है और कितना खतरनाक है, कितना खराब है, उनमें भटकने की बजाय वो सही होम्योपैथी समाज को दे पाएंगे। ये आपका भी भला, उस होम्योपैथ का भी भला और संपूर्ण समाज का भला इससे होगा जो मैं आपको सिखा रहा हूँ। इसलिए सीखना और शेयर करना जरूरी है। ये मैं अपने लिए नहीं कहता हूँ कि आप शेयर करो मेरा वीडियो, इससे मुझे कुछ मिलने वाला नहीं है। ये आपके हित के लिए है, मेरे हित के लिए नहीं है। मेरा तो हित पूरी तरह 100% हो चुका है। मुझको किसी चीज़ की चाहत है नहीं अब। धन्यवाद।